अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, डेयरी फार्मिंग इन पाकिस्तान फेसबुक और यूट्यूब चैनल पर आपको खुशामदीद कहता हूँ। कैसे हैं आप सब? ठीक हैं? उम्मीद करता हूँ कि अल्लाह के फजल करम से आप सब ठीक ठाक होंगे और आपके माल मवेशी भी अच्छे होंगे। दोस्तों, हमारी जो आज की वीडियो है, इस वक्त हमारे मुल्क पाकिस्तान में गर्मी की शदीद लहर जो है वो पड़ रही है, जिसकी वजह से हमारे आम फार्मर बहुत परेशान हैं। उनकी जो गायें, अगर उन्होंने फ्रीजियन क्रास या फ्रीजियन गायें रखी हुई हैं तो उनको बहुत ज़्यादा परेशान कर रही हैं, हीट स्ट्रेस में है, दूध कम कर गई हैं, खुराक खानी पीनी उन्होंने कम कर दी है। तो ये बहुत एक अहम मसला है, आज की वीडियो में इसमें बात करेंगे। असल में इस मसले को लेके हमारा आम फार्मर ये समझता है कि हम सिर्फ देसी नुस्खा जात देकर अपने जानवरों को गर्मी से महफूज रख सकेंगे। तो इस पे हमारी बात करना बहुत ज़रूरी है। बेशक हम देसी नुस्खा जात भी आपको बताते हैं। तो गर्मी से बचाने के लिए देसी नुस्खा जात ठीक उसी तरीके से होते हैं जैसे आप गर्मी में कई बार सफ़र करके आए, ट्रैवल करके आए, आपको कोई शरबत पिला देता है ठंडा सा, आपको कोई लस्सी पिला देता है, तो वक्ती आप थोड़ी देर के लिए सुकून महसूस करते हैं। और फिर जब आपको ठंडा माहौल नहीं दिया जाता, आपके आगे आप एसी नहीं लगाया जाता, एयर कूलर नहीं लगाया जाता, आपको प्रॉपर ऐसा माहौल नहीं दिया जाता, तो फिर आपका जो शरबत है या आपका जो लस्सी है वो कुछ देर के बाद जाती रहेगी, फिर आप गर्मी महसूस करना शुरू कर देंगे। इसलिए फ्रीजियन गैया अगर आपने रखी हैं या आपको रखने का शौक है, तो इनको प्रॉपर माहौल देना आपके लिए फर्ज है। तो ये ज़रूरी है कि शावर सिस्टम होना चाहिए, जहाँ आप उनको दिन के टाइम, दोपहर के टाइम बांध रहे हैं, गर्मी नहीं होनी चाहिए। आप उस जगह पे बैठें, आप उस जगह पे खड़े हों, आपको अगर गर्मी लग रही है उस जगह पे, आपको अगर सुकून नहीं महसूस हो रहा, तो आप समझ लें कि ये जानवरों के लिए भी जगह महफूज नहीं है। जब एक ऐसी जगह होगी जहाँ शावर सिस्टम लगा होगा, मिस्ट सिस्टम लगा होगा, पंखे लगे होंगे, तो हीट नहीं होगी, तो आप जहाँ पुरसुकून महसूस करेंगे, वो माहौल होगा फ्रीजियन गायों के लिए। अगर वो माहौल आप नहीं दे सकते, तो फिर आप कोशिश करें कि आप क्रॉस नस्ल की गायें लें, चोलिस्तानी क्रॉस गायें लें, जिसमें चोलिस्तानी क्रॉस हो, ठीक है? और मिसाल के तौर पे 60% जो है वो चोलिस्तानी क्रॉस हो जाए या साहिवाल हो जाए, और 40% जो है विलायती क्रॉस हो जाए। तो फिर वो अगर आपको दूध दे रही है 14 किलो, 15 किलो, 16 किलो, तो मैं समझता हूँ कि वो बड़ा दूध है। और अगर आप 20 या 20 से प्लस दूध की तरफ जाएंगे, तो फिर आपको इनको रखने के लिए वीआईपी माहौल देना पड़ेगा। अगर वीआईपी माहौल आप नहीं दे सकते, तो आप जनाब जानवर जो है ये ना रखें, इससे आपको नुकसान हो सकता है, जानवर बीमार हो सकते हैं, बीमार होने से जानवर मर भी जाते हैं। रत मूत्रा जो है, रेड वाटर बीमारी जो है, ये गर्मी के मौसम में बहुत ज्यादा जानवरों को होती है। तो देसी नुस्खा जात ठीक है, वक्ती काम करते हैं, जैसा कि मैं आगे भी आपको बता चुका हूँ। ठीक उसी तरीके से जैसे हम गर्मी में आए और हमें ठंडा शरबत या कोई लस्सी दे दे, तो ये जनाब शरबत जानवरों के या ये दही, सरसों का तेल या शक्कर ठीक उसी तरीके से है कि वक्ती काम करते हैं। लेकिन माहौल जो है वो आपने प्रॉपर देना है, ठंडा माहौल देना है, एयर कूलर आपके पास होने चाहिए, मिस्ट सिस्टम या शावर सिस्टम होना चाहिए, छत के ऊपर पंखे लगे होने चाहिए, हबस वाला माहौल ना हो, तो फिर आपको इस काम में कामयाबी है, वरना आपका नुकसान हो सकता है।